इतने ज़्यादा प्रेशर और इतने ज़्यादा तापमान में जब डीजल इंजेक्ट किया जाता है तो डीजल जो है एक्सप्लोड होता है, उससे एनर्जी निकलती है और इस बार वो पिस्टन को नीचे की तरफ फेंकती है और पिस्टन क्रैंक को घुमाता है। अभी तक क्रैंक पिस्टन को घुमाता है, पिस्टन क्रैंक को घुमाता है। चौथा और जो आखिरी स्टेप है वो है एग्जॉस्ट स्ट्रोक। इसमें हमारा एग्जॉस्ट का वाल्व खुल जाता है और पिस्टन नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ते हुए सारी एग्जॉस्ट गैस को बाहर साइलेंसर की तरफ निकाल देता है। अब बात आती है नॉकिंग की। नॉकिंग कब पैदा होती है? नॉकिंग तब पैदा होती है जब ये डीजल का जो इंजेक्शन है ये गलत समय पे हो। जब हमारा पिस्टन टीडीसी पे हो तभी ये इंजेक्ट होना चाहिए, लेकिन अगर उससे थोड़ी देर पहले या थोड़ी देर बाद में इंजेक्ट हो तो टक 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 की आवाज आने लगती है। इससे होता यह है कि डीजल जो है हमारा ऊपर सतह पर रह जाता है और बाद में जलता है। पिस्टन के ऊपर डीजल जमने से और फिर जलने से पिस्टन को हानि पहुंचती है, पिस्टन हमारा गलने भी लग जाता है। पिस्टन साइड में यहाँ जो स्लीव में ये चल रहा है यहाँ पे भी वो पकड़ कर लेता है, जाम हो जाता है, पिस्टन सीज जैसे कहते हैं, पिस्टन मेल्ट हो जाना, पिस्टन पिघल जाना, ये सारी चीजें हो जाती है। धीरे धीरे समय के साथ ये बढ़ता रहता है। अगर आपने नॉकिंग को इग्नोर किया तो ये सारी चीजें आपके इंजन के अंदर होती है। अब दूसरी बात आती है, एक नॉकिंग होती है हमारी सुबह सुबह की, कि केवल हमने गाड़ी स्टार्ट करी सुबह सुबह और टक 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 की आवाज हमें सुनाई देती है, लेकिन बाकी पूरे दिन गाड़ी सही चलती है। उस तरह की नॉकिंग से ज्यादा हानि नहीं होती, मतलब एक लॉन्ग पीरियड में भी 3 या 4 साल भी अगर आप उसे चलाएंगे तो भी आपको ज्यादा हानि महसूस नहीं होगी, क्योंकि वो बहुत ही थोड़े से टाइम के लिए होती है, खासकर सर्दियों में ज्यादा